हेलो सब लोग, कैसे हो? तो आज मैं आपको बताने जाने वाला हूँ कि अगर आपके फ़ोन में अगर कोई फ़ोन उठाता है और कुछ वॉइस का इश्यू हो, कुछ कम सुनाई देता है तो कैसे करें विदाउट स्पीकर। ओके, तो लेट्स स्टार्ट। सो आप जाइए ऊपर, यहाँ पे सेटिंग्स में जाइए, फिर एडिशनल सेटिंग्स में जाइए, फिर यहाँ से एक्सेसिबिलिटी तो क्लिक करिए और यहाँ पे आप कौन से भी फ़ोन में हियरिंग का ऑप्शन होगा तो हियरिंग में जाइए और मोनो ऑडियो यहाँ पे मर्ज द लेफ्ट एंड राइट चैनल है करके जो होगा ऑप्शन, उस पर क्लिक करिए और ऑन कीजिए। फिर बाहर आके एक बार रिस्टार्ट कीजिए फ़ोन। तो ये जो सेटिंग वो काम करेगी और आपका हियरिंग का जो इशू होगा वो सॉल्व हो जाएगा। थैंक यू।